हेलो दोस्तों साथियों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा सर्दियों में होने वाली किसी भी प्रॉब्लम के लिए सिंगल एक मेडिसिन, चाहे वो सर्दी खांसी ज़ुकाम बुखार हो या फिर ठंड लग जाने की वजह से वॉमिटिंग हो, ठंड की वजह से पेट में दर्द हो, एक मेडिसिन है जिसके यूज़ से आप अपनी ये सभी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। जो भी दोस्त चैनल में पहली बार ऐड हुए हैं उनसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों मेडिसिन इम्पॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। एकोनाइट 30। एकोनाइट 30 एक ऐसी मेडिसिन है जो आपको सर्दियों के किसी भी तरीके की प्रॉब्लम को दूर करेगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।